वालेकुम वरहमत llahi वबरकातुहू। मेरा आज का जो टोटका है, इस मौसम के लिहाज से अक्सर लोगों को जो है ना वो खांसी की तकलीफ़ हो जाती है। किसी को खुश्क खांसी है, किसी को बलगम वाली खांसी है। तो छोटा सा एक मामूली सा टोटका है, बड़ा आसानी से आप उसको बना भी सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। करना ये है कि आपने एक अदद अमरूद लेकर, ठीक है, बहुत पका हुआ ना हो, सब्ज़ किस्म का हो, दरमियाना हो, तो उसको आपने काट कर चार पीस बना लें। और किचन में तवा जो है ना उसको खूब पहले उसको गर्म करें, उसके ऊपर उसको रख के तो उसको आहिस्ता आहिस्ता उसके ऊपर घुमाते रहें ताकि वो पक जाए। और ऐसे हो जाएगा कि समझ लें कि सब्ज़ था या थोड़ा सा येलो था, तो वो ब्लैक होना शुरू हो जाएगा। जब सही तरीके से उसको आप पका लें, ऊपर उसके ऊपर यानी उसको थोड़ा थोड़ा उसकी जो स्किन है या उसका ऊपर वाला हिस्सा है वो जल जाए। और इस तरह बीजों को भी साथ कर लें, ठीक है ना। थोड़ा सा हल्का हल्का उस तरफ से भी आपने उसको गर्म करके तो रात को सोने से पहले उसको खा लें। और दो तीन तरीके हैं इसके खाने के। एक तो अगर आप जायका बनाना चाहते हैं तो उस पर काली मिर्च और हल्का सा नमक, लेकिन ख्याल कीजिएगा कि इससे पहले पहले आपने पानी पीना है, बाद में आपने पानी हरगिज़ नहीं पीना। और खा के सो जाएं, इंशाल्लाह रिज़ल्ट इंशाल्लाह सुबह से या रात को ही आपको मिलना शुरू हो जाएगा। तो बेहतरीन टोटका है इस वक्त खांसी के लिए। जिन हजरात को खांसी शिद्दत इख्तियार कर गई है, वो जान नहीं छोड़ रही, मेडिसन खा रहा है, तो उसके लिए है कि बस उस अमरूद को जो है ना सही तरीके से उसको ब्लैक कर ले, जला ले उसको। मतलब बिल्कुल जलाना नहीं है, लेकिन इतना हो कि वो जल जाए, उसका कलर चेंज हो जाए, तो बस उसके बाद उसको काट के तो आप उसको रात को सोने से पहले दिन को, लेकिन दिन को इसलिए नहीं कि वो मतलब प्यास लगती है तो पानी फिर बंदा पी लेता है। अगर एक दो घंटे अगर पानी आप नहीं पी सकते तो फिर आप दिन को भी कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ये आपकी खांसी जो है ये दूर हो जाएगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।